5 मिनट की निन्नी। दूध भी फेंका है तुमने तो। मैं जा रही हूँ ना इनके नाक में दवा डालने। सिया हाय बोलो। हाय, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? बोलो हेलो, हाय, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? एंड वेलकम इन टुडेज व्लॉग। बहुत दिनों से मैं सोच रही थी ये व्लॉग करने को, मगर नहीं हो पा रहा था, इसलिए आज कर रही हूँ। आज ना मैं आपके साथ शेयर करूंगी, मेरी बेबी अभी 5 मंथ की हो गई है और एक पूरा दिन उसके साथ कैसा जाता है। आज का ये वीडियो इसी बारे में है, क्योंकि मैं चाहती हूँ ना इनका रूटीन आपसे शेयर करूँ, दिन भर में मैं ये क्या करती है और मैं इसके साथ कैसे लगी रहती हूँ। मम्मा हूँ मैं इनकी प्यारी सी, मम्मा की प्यारी सी बेटी है ये। तो हम लोग की ना यही सारी जर्नी आपके साथ शेयर करेंगे 24 आवर्स की। तो चलिए शुरू करते हैं। टाइम हो रहा है कुछ 10 बजने वाला है एक्चुअली। और ये 1-1.5 घंटे पहले उठ गई हैं, तो इनका उस समय ना वॉशरूम टाइम होता है, टट्टा टाइम होता है, तो इनका वो हो गया है। और अब मैं जा रही हूँ इनकी मालिश करने। तो मालिश ना मैं आजकल इनको सर्दी है ना, मुझे भी सर्दी है, तो मैं ये गरम तेल से इनकी मालिश करती हूँ। इस तेल में अजवाइन को खौलाया गया है जिससे वो गर्माहट आ जाए, और कड़वा तेल है, तो इससे मैं इनकी खूब अच्छे से मालिश करूंगी, इनके कपड़े चेंज करूंगी और फिर आपसे मिलते हैं। चलो करें। सारी बातें ध्यान से सुनिए, सारी बातें। कैमरे में खुद को देख रही है ना, बहुत खुश है ना? सिया सिया सिया। सिया सिया कौन है? सिया कौन है? और मेरे लिए आ गया है काढ़ा। हम दोनों को एक्चुअली सर्दी लग गई है, तो काढ़ा मैं भी पी रही हूँ। इनको ना आप कुछ भी खाइए पीजिए, तो इनकी नज़र उसी पे रहेगी, आप जो कुछ भी खा पी रहे हैं। अब समझने लगी है ना खाने पीने के बारे में। और अगले महीने से इनकी वीनिंग शुरू हो जाएगी। ये गैया बुबू पियेंगे और ऊपर का खाना खाएंगी, फ्रूट्स खाएंगी, जूसेस पियेंगी, है ना? चलो अब इनकी मालिश कर देते हैं अपनी काढ़ा खत्म करके। It feels so good when you're around. You got the smell, got the eyes, you're coming falling down. I wonder if I can I stay by your side for life? Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. ये देखो, इतना सुंदर बाबू हो गया, और ये रोई रोई कर रहा है भाई, रोई रोई कर रहा है। इनको मैंने अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है। कहाँ जाओगे उठ के? इनको मैंने 2 पहनाया है क्योंकि अभी इनके गर्म कपड़े नहीं आए हैं। अच्छा आ जाओ मेरे पास, आ जाओ। इनको मैंने 2 कपड़े पहनाए ना, क्योंकि अभी इनके गर्म कपड़े नहीं आए हैं, जिन्हें मैंने ऑर्डर किया है फर्स्ट क्राई से, वो आ ही जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ठंड शुरू हो गई है ना यूपी में, तो इसलिए मैंने इनको 2 कपड़ा पहना दिया है। अंदर थोड़ा सा जो फिटिंग था वो पहना दिया, और ऊपर से थोड़ा सा जो लूज है वो पहना दिया है। अब ये थोड़ा सा गर्म महसूस करेंगे। दोनों कपड़े कॉटन के हैं। तो इनका तो अब ये फिलहाल का काम हो गया है, मालिश हो गया है, मस्त मस्त, रोई रोई भी थोड़ा अच्छा हो गया है। अब मैं इनको करूंगी बाहर, क्योंकि मुझे भी तो करना है कुछ, तो मैं जा रही हूँ अब नाई नाई करने। इनको मैं सुलाऊंगी बाहर, इनके दादी के पास, इनके दादा के पास, और सब लोग इनको खिलाएंगे उतनी देर तक जितनी देर तक मैं आ नहीं जाती हूँ बाथरूम से। उसके बाद फिर इनकी होगी फीडिंग। तो मैं आपको बता दूं कि अभी मेरा बेबी सिर्फ मेरे फीड पे है, मतलब ब्रेस्ट फीड पे है, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड पे है, और ऊपर का कुछ भी नहीं खाती पीती है। हम अगले महीने मतलब 11 दिसंबर से शुरू करेंगे इनकी वीनिंग।
तो पहला जो सॉलिड फूड रहेगा वो हम 11 दिसंबर से शुरू करेंगे, क्योंकि 11 दिसंबर को ये 6 मंथ की कंप्लीट हो जाएंगी। तो हम लोग बहुत एक्साइटेड है, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, और रिसर्च मेरी चल रही है वीनिंग कैसे करते हैं, क्या करते हैं, तो उन सारी चीज़ों के बारे में मैं लगी पड़ी हूँ। तो ठीक है, बातें बहुत हो गई, अब इनको लेके चलते हैं बाहर, सुलाते हैं थोड़ा सा और अपना भी काम कुछ निपटा लेते हैं। क्यों रोए हो बता दो। आंसू निकल आते हैं आजकल, रोती हैं। हाँ खुशी देखो। सिर्फ 5 मिनट की निन्नी लेके उठ गए हो। 5 मिनट की निन्नी, दूध भी फेंका है तुमने तो। हाँ मेरा बेटा, मेरा बच्चा, मेरी चोना, मेरा परानू, बूबू। पहले कुछ खा पी लो फिर बाहर चलो, ठीक है। ये है मम्मा और ये बाबू। यहाँ पे बहुत है अंधेरा, पापा लाइट ऑन करना। ओए ओए। और ये है पापा। अभी ना बज रहे हैं 4 और बाबू ने बहुत अच्छी निन्नी ले ली है, और अभी खेली खेली का टाइम है इनका। मम्मा को प्यारू करते हो, मम्मा को कितना प्यारू करते हो, बताना पड़ेगा मम्मा को कितना प्यारू करते हो। अपने आप को ही लड़की निहारती रहती है। बहुत सुंदर है क्या छिया। इनको चुम्मी बहुत पसंद है, अगर मम्मा चुम्मी दे रही है तो इनका फेवरेट है। मैं कोशिश करती हूँ कि दिन में 3 बार इनकी मालिश कर दूँ, और अगर 4 बार हो जाए तो बहुत ही बेहतर है। तो अभी सुबह तो 1 बार हुआ, अभी मैं फिर से करूँगी 1 बार और मालिश, और फिर रात में सोते वक्त इनकी मालिश करती हूँ, अगर इन्हें नींद नहीं आ रही होती है तो मतलब 3 बार तो मिनिमम मैं कोशिश करती हूँ कि कर ही दूँ मालिश, जिससे बच्चे ना मालिश करने से बहुत एक्टिव रहते हैं। और हमारी दादी, नानी, सासू माँ, मम्मी सब लोग बोलती भी हैं कि मालिश करने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं और एक्टिविटी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि बच्चे ना दिन भर लेटे रहते हैं, लेटने की वजह से सर्कुलेशन थोड़ा सा रुकने लगता है, इस वजह से ना बच्चे थक जाते हैं और वो उनके लिए अच्छा भी नहीं है। तो उनके अच्छे सर्कुलेशन के लिए, ब्लड सर्कुलेशन के लिए मसाज बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग अभी फिर से मसाज करेंगे, ढेर सारा कपड़ा निकाल के डायपर चेंज करेंगे और क्या करेंगे। ये बच्चा ये मुश्किल से सोई है, थक गई थी, 4 बजे उठी है ना, इस वजह से थक गई थी। तो अभी मैंने इन्हें सुला दिया है, मालिश हो गई है इनकी। और मैं ना, क्योंकि बाबू ब्रेस्ट फीड कर रही है ना, इस वजह से मेरी सर्दी जितनी जल्दी ठीक होगी उतनी ही जल्दी इसकी भी ठीक होगी। तो ये कुछ पेस्ट है, इसमें अदरक है, अजवाइन है, ऑयल है, कड़वा तेल और गुड़ है, थोड़ा तीखा तीखा है पर टेस्टी है। ये खाने से सर्दी खांसी जल्दी ठीक हो जाएगा।
मैं ये खा रही हूँ, लगभग 1 स्पून है। बस जल्दी से सब ठीक हो जाए, फिर बहुत अच्छे से ख्याल रखूँगी अपना और इनका दोनों का। ये ना उजाले में नहीं सो पाती है, बिल्कुल इसको उजाला नहीं चाहिए रहता है, लेकिन अभी इतने की आदत डाल रहे हैं क्योंकि एकदम अंधेरे में सुलाना भी ठीक नहीं है, डर जाएगी अगर तो अभी चल रहा है किचन में और मैं खाना बनाऊंगी। बाकी इनको ना रात में मुझे 3-4 बार तो फीड कराना पड़ता है। ये उठती हैं खुद ही फीड मांग लेती हैं, तो मुझे अपनी तरफ से जग के फीड कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये जैसे उठ जाती है मेरी नींद तुरंत खुल जाती है, तो 4-5 बार सुबह तक में ये फीड ले लेती हैं। मैं जा रही हूँ ना इनके नाक में दवा डालने, क्योंकि इनको है सर्दी। छद्दी हो गया है भाई, छद्दी हो गया है। हाँ रे मेरा बच्चा, रोना नहीं लेकिन, हाँ प्रॉमिस करो। इनको पता चल जाता है कि मैं दवा डालने वाली हूँ, बस थोड़ा सा फील होगा। नहीं, अब भी बहुत अच्छा हो जाए। नहीं नहीं, तो जब सर्दी होती है ना तो ये ऐड करना पड़ता है। मतलब जब तबीयत खराब होता है ना तो आपके जो 12 आवर्स होते हैं दिन भर के बच्चे के साथ में, वो थोड़े से चेंज हो जाते हैं, उनकी एक्स्ट्रा केयर की जरूरत पड़ती है ना, है ना? तुरंत हंस दी। अब ठीक हो जाएगा नोजी। हाँ, उठ के जा रही हैं भाई। अच्छा नहीं, आज मैं तुमको प्यारू कर लूं। हाँ, ये देखो लल्ला को पापा सुला के ले आए। कितनी ज्यादा क्यूट लगती है सोते वक्त, हैं? आप भी हो क्यूट। और ये देखो इनके खिलौने यहाँ पे टंगे रहते हैं, यहाँ पे मैं हूँ। तो अब मैं ना इनको सुला देती हूँ, देखती हूँ। रात में ये उठेंगी फीड के लिए 4 बार 3 बार, कभी कभी 5 बार, जब इनका मन करता है तो ये उठेंगी और मैं भी जगूंगी, फिर सो जाऊंगी। यही रात भर सिलसिला चलता रहेगा और फिर सुबह मिलते हैं आपसे। जब सुबह मिल लूँगी ना तो मैं वीडियो का फाइनल एंड कर दूँगी, या फिर अभी कर देती हूँ। हो गया यार, 12 आवर्स हो गया और अब मैं जा रही हूँ इनको सुलाने, क्योंकि ये जग रही हैं दोबारा से। ये रिस्क मैं नहीं ले सकती, मुझे तुरंत सुलाना है। बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय बाय।